कृष्ण के जीवन को भी देखें, बहुत कुछ छूटा। पहले माँ, फिर बाप का साथ, और उसके बाद यशोदा और नंद मिले, वो भी छूट गए। मथुरा, गोकुल, संगी साथी, यहां तक कि राधा का भी साथ छूटा। लेकिन एक चीज जो नहीं छूटी वो थी सकारात्मकता और उनके चेहरे पर मुस्कान, वो देवत्व। कृष्ण जो है वो दुख नहीं, उत्सव का प्रतीक है। सिखाते हैं कि चाहे जीवन में जो कुछ भी छूटे,